एक सेकंड। हाँ आपके चैनल पे भी देखते हैं, लेकिन पहले मैंने निदा की इस पे वहाँ से ही सब लोग आ गए। मैं भी यूट्यूब चैनल पे वीडियो डालती हूँ। अभी डालते हो? क्या बनाते हो? रेसिपी डालती हूँ। अच्छा, बहुत अच्छा है। कैसे डालते हो रेसिपी? सिर्फ खाली खाली खाने की डालते हो या खुद की भी डालते हो? मैं जो बनाती हूँ ना अलग अलग खाना वगैरह वो भी डालती हूँ, किधर घूमने जाऊँ वो भी डालती हूँ। फेस भी डालते हो वीडियो पे ऐसा? फेस नहीं डालना मैंने। डालो, खाली फेस डालो, चलो मतलब नहीं प्रॉपर फोटो बैठ के फेस डालो। फेस वैल्यू ज़्यादा चलती है और थोड़ी इंफॉर्मेशन ज़्यादा दो। कभी कोई होता है ना कुछ ऐसा खाना बनाने में कोई ऐसी ट्रिक होती है, कोई ऐसी रेसिपी होती है कि आप पहले ये डालोगे बाद में ये डालोगे तो ज़्यादा स्वाद आएगा। वो सिर्फ छोटे छोटे टिप्स होते हैं वो भी डालो। वो सब चीज़ से बहुत चैनल चलता है। लोगों को पकड़ में आते हैं ये बंदा, ये जो बंदी है जो नॉलेज दे रही है बहुत अच्छा दे रही है, तो लोग उससे बहुत कनेक्ट करते हैं एकदम रूप से। नीज में इतना पेन है, मैं नीज को बराबर चेक कर लो। नीज है इसके नीज में पेन है, इसीलिए लेकिन पैर से लगा इससे भी बड़ा पैर नजदीक ही नहीं आ रही पर ना आंटी नॉकनीज है, ये जो नीज है ना। हल्का छोड़िए, एकदम मस्त रिलैक्स छोड़िए। पग को पैर को जान लीजिए, एकदम हल्का मस्त। खाली स्ट्रेच करना है, आपको कुछ नहीं है, खाली हल्का छोड़ना है। पेन आया बस, कोई हल्का छुपिए। स्ट्रेच भी नहीं है, टाइट है बॉडी। कोई बात नहीं। एक्सेस आपको, आप कहाँ रहते हो वैसे बेसिकली? चिपळूण में रहती हूँ। लिखा है क्योंकि अपन ये इतना लोड ले नहीं पा रही अपनी बॉडी को, वजन नहीं ले पा रही क्योंकि अपनी हेल्दी नहीं है, थोड़ी प्रॉब्लम हो गई है। या नॉर्मली से क्या रीजन है वैसे? बहुत सारे रीजन, सिवियर टाइटनेस अपनी इनर थाई का आउटर थाई, टू मच स्टैंडिंग। कभी कुछ झटका जर्क लगा था कुछ ये रहते या कुछ? नहीं ये रहती, कभी कभी पैर में से मोच आती है इधर, ये ऐसा ये फोल्ड होता है ना कभी कभी, ये वाला और आपके चैनल पे भी यहाँ पे ना थोड़ा इन्फॉर्मेशन शॉर्ट्स में डाल देना ना तो। नहीं नेक्स्ट में प्रॉपर करेंगे, लगेगा कि हाँ ये तो बहुत सारे लोग आ रहे हैं। हम लोग तो इनफेक्ट जो भी ज़्यादा दूर से आ रहे हैं वो यही बोल रहे थे भाई गर्दन का बहुत लोग हैं कि हाँ गर्दन क्या, पर वीडियो डालने का कैसे है, लिखने का क्या, टाइटल कैसे, थंबनेल कैसा बनाना है, वीडियो कैसे, लोगों को नहीं बताती। हमने 2-3 महीना जद्दोजहद की हमने 45 के ऊपर वीडियो डाला है। इतना हम लोग खाना बना कर उसके लिए कितने बर्तन खरीदे, कितने टाइप की लाइट्स वगैरह सब खरीदे, खर्चा इतना किया, वो चैनल चला ही नहीं, लेकिन हमको पता ही नहीं। अगर आज की तारीख में वो न होता इनको नॉलेज तो बात करो, वो बहुत मैटर करते हैं। और उसकी वजह से अपना ये चैनल चला। हाँ लॉस नहीं लगते क्या, ठीक है ऐसा। और लाइट्स तो क्या आज में तो कल काम में आती है। ओ लाइट आती है और वो बर्तन वगैरह भी यूज होते होती है। हाँ, बहुत हमने भी यूज किए बर्तन यही। पैसा है तो यूं क्या उतने में आ गया। रह जाए तो बस छोड़ दीजिए। हेलो जो क्या थोड़ा स्ट्रेच हुआ ना, हमने हड्डियाँ खोली तो थोड़ा मसल खींच गया, तो थोड़ा हल्का सा फील होगा, वापस बैठ जाएगा। 1-2 मिनट में ठीक हो जाएगा।
मेरे दोनों ये है ना बहुत दर्द होते हैं। ये ना, हाँ, इधर ना ये ये हाँ, उसकी वजह से फिर ये बहुत इधर तक ऐसा ही आता है। अभी आपका मेन पार्ट वहाँ पे बांध दिया। अभी वहाँ पे काम करेंगे तो आपको पेन में फर्क पता चलेगा। कितना दर्द होता है आपको? बहुत दर्द होता है। बहुत दर्द होता है, कभी कभी काम भी नहीं करता है करने 10 में से से। कितना पेन होता है आपको पूछो? 10 में से 10, 10 में से 6 या 8। तो मैंने एक तरह पीछे है। रत्नागिरी में तो आंटी आम बहुत अच्छा है। हो आपको सांग वो रोटे हैं कि नहीं वाड़ी वाले वहाँ पे? हाँ वाड़ी वाले रोटे हैं कि मैं तो बोलती हूँ तन्वीर, एक जगह के ना बहुत सारे पेशेंट हो जाने चाहिए, फिर अपन जाएं। पास में है। एक बार थोड़ा क्लोज करिए ऐसे, बॉडी लॉक क्लोज रखिएगा, ठीक है? और आपको पीछे नहीं आना है, पैर वहीं पे रखना है, सिर्फ लीन होना है। एक मिनट, वापस क्लोज करो, आगे जाओ। अभी फिर मेरे को लेके डरो मत, रिलैक्स। बॉडी लूज बस है। बॉडी लूज। ये बंद कर, पैर जगह पर रखना, कुछ नहीं होगा। ये चाहिए था खुला। बोला इस ये बोलने से ना ये एरिया में बहुत हेल्प होती है। इधर मेरे सूज भी आई है, दर्द होता है ना उसकी वजह से, कितना डॉक्टर की बोली कि नहीं आराम आया था, ये सूज आई है इधर। तो कभी देखने नहीं गया थायराइड है, नहीं बहुत सूजा हुआ है। इसको आराम आया तो उसके अब्बू को लेके आऊंगी मैं। ओवरऑल बॉडी सब कुछ देखिए। हाँ, गर्दन देखिए, बैक देखिए, फर्क पड़ा? हल्का लग रहा है? हाँ हल्का लग रहा है, लेकिन इधर है ना थोड़ा थोड़ा दर्द है इधर ऊपर। हाँ, एक बार हाँ। और इधर थोड़ा इधर दर्द हो रहा है इधर। सेंटर में ना। हाँ ये चीन पे रखिए इसे। चीन पे। अच्छा, इस पे चीन पे रखिए। बैठा है। अब सीधा ले जाइए। एक हिप पे ही लेट रहे, देखो इसमें ऐसे ही थोड़ा कॉन्शियसली वो एक पे ही लेट रहे। छोड़िए, छोड़िए। हाँ चलो रखिए हल्का। हाँ सांस लीजिए, हाँ देखिए बोलूँगी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। तो मस्त लेटे रहो आराम से, आपको बाद में फील होगा कितना हल्का होगा। जब फूटा अच्छे से आवाज आई बहुत सारी। हाँ ये बहुत पावरफुल ट्रैक्शन है हमारा स्ट्रेस।
जो एकदम सच लगे 6 तो 6, 5 तो 5, 8 9 मिनट। सिर्फ 5 तक तो है। 5 तक है। हाँ। ऑलमोस्ट आप 30%। सारी मूवमेंट्स करके भी देखिए। अभी इधर आपने की ना, वो थोड़ा दर्द हो रहा है वो उधर। खींचने कैसे, वो मसल पुल हुआ है, वो बैठ जाए। बाकी नस से भी कम हुई इधर जो दर्द होती थी। हाँ। क्योंकि वहाँ ब्लड फ्लो शुरू हुआ। अब क्या है पता है, देखो मसल जब जाम होता है ना, तो ब्लड नहीं जाने की वजह से होता है। मसल्स में जब ब्लड प्रॉपर नहीं जाता है तो मसल थोड़े स्टिफ होते हैं, कड़क होते हैं, जाम हो जाते हैं। अब कभी कैसे खून जाना चालू है, तो खून मसल्स में जाएगा ना, तो वैसे मसल अपने आप को रिपेयर करेगा, ठीक करेगा। तो फिर अभी आज उनका हुआ है ट्रीटमेंट। 1-2 दिन में क्या होएगा, ब्लड वैसे ही घूमता रहेगा, तो मसल में ब्लड जाता रहेगा। धीरे धीरे मसल्स रिपेयर होते होते थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट होते जाएगा और स्ट्रॉन्ग होते जाएगा, उसकी कैपेसिटी बढ़ते जाएगी। ऐसा अभी कैसा वो थोड़ा कमज़ोर है, क्योंकि खून बराबर जा नहीं रहा है उस एरिया में। सर्वाइकल कैसे अभी हमने वो खोला है, उनको पूरा फुल ट्रैक्शन भी किया है, तो बॉडी में काफ़ी खून रहेगा। आपको गरम गरम लग रहा है बॉडी में थोड़ा, क्योंकि वो खून के वजह से बॉडी में खून दौड़ता है तो थोड़ा गर्म लगता है। ऐसा जैसे हम कोई ज़्यादा काम कर ले तो कैसे हम थक जाते हैं, तो बॉडी गर्म गर्म लगती है, एक्सरसाइज के बाद में खास करके, क्योंकि खून दौड़ रहा है बॉडी में। रखना है और नी को टाइट करना है। ऐसे जो टॉवल रहेगा ना, उसे गोल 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 करना है, वैसे रोल कर देना है। हाँ, ये नीचे रखना, ऐसे टॉवल नीचे रखना है, रोल। अभी नी टाइट 5 सेकेंड होल्ड करना है। 1 2 3 4 5 रिलीज। ठीक है, ये दोनों पैरों का हमको करना है। अल्टरनेट भी कर सकते हैं, साथ में भी कर सकते हैं। 10 बार। ठीक है, सेकेंड एक्सरसाइज आपको नी बेंड करना है यहाँ और से स्ट्रेट करना है और फिर स्ट्रेट। वापस ऐसे। हाँ, Touch- उठाना नहीं है, touch होता है। बेड पे, पैर बेड पे ही रहना चाहिए। करो, हाँ, स्ट्रेट करो। ऐसे। अभी वो पैर, ठीक है, ये भी सेम 10-10 काउंट्स। ठीक है, दोनों पैर बेंड करो, ऐसा छोटा पिलो लेके प्रेस करो, प्रेस करके रखो। 1 2 3 4 5 धीरे से छोड़ो, वापस 2 2 3 4 5 धीरे से। प्रेस करते वक्त भी धीरे से, ठीक है, झटके से नहीं करना। झटके से मत करो। तो ये 3 एक्सरसाइज आपको करनी है पैर की। अभी आप बैठ जाओ साइड में, ओके ओके, ठीक है। अभी नेक्स्ट पैर की एक्सरसाइज थोड़ा सा आगे है। हाँ, बस। अभी सीधा उठाना है ये पैर, सीधा, बस नीचे। अभी वो पैर नीचे, ठीक है। ये भी सेम 10-10 काउंट्स। अभी ऐसे, ऐसा। हाँ, अभी नीचे, फिर ये। पलंग पे बैठ हाँ, पलंग पे बैठो, चेयर पे भी कर सकते हो अगर अनकंफर्टेबल है तो ये भी सेम 10-10 काउंट्स। ठीक है, अभी नेक का करेंगे। इधर आ जाओ। अभी ये दोनों हाथ पीछे ऐसे, नहीं, हाथ पीछे छोड़ो, हाथ उससे हटा। मैं हूँ ना ऐसे, हाथ छोड़ो, हाँ। हाँ, और वापस इसे, हाँ, करो पीछे, आओ। ये भी सेम 10 काउंट्स। ठीक है, अभी यहीं से सीधा एंड यहाँ, हाँ, 1 2 3, ठीक है, ये भी सेम 10 काउंट्स। अभी आप ऐसे हो जाओ दीवार पे, चिन को आपको पीछे लेना, चिन सर को ऐसे, और छोड़ो हिला। ये भी सेम 10, सिर्फ चिन को पीछे लेके जाना है एंड सीधा, हाँ, चिन टच। और जिस दिन आपको बहुत दर्द हो, जैसे आज बहुत दर्द हो रहा है, तो ऐसे हाथ रख के प्रेस, ऐसे हाथ रख के प्रेस, फ्रंट रख के प्रेस और पीछे भी प्रेस। इससे क्या होगा, जो भी कहीं पे भी अगर आपको दर्द हो ना, गर्दन में समझ नहीं आ रहा दर्द हो रहा है, तो ये स्ट्रेच से आपको अच्छा लगेगा। ठीक है, ये इतनी एक्सरसाइजेस इनको करनी है एवरी डे, 2 बार दिन। 5-5 से स्टार्ट करो,
सुबह 5 शाम को 5, फिर धीरे धीरे 7 पे जाओ, फिर 8 9 पे जाओ, फिर 10। हाँ। जब तक 10 तक आप पहुंचोगे तब तक नेक्स्ट सेशन हो जाएगा। ठीक है। हाँ।